अरे वाह, ये फिर से आ गई। कैरेक्टर लग रही है मुझे। ओ ये स्पाइडरमैन भी आ गया। ओ मैं ये क्या है? ये आ गई अरे ये क्या है? हॉर्स लग रही है। हॉर्स भी इधर हो। ये हॉर्स देखो ऐसा। ये स्पाइडरमैन के ऊपर जाओ। अरे ये डॉगी भी ये डॉगी फिर इधर क्यों आया? ये डॉगी जाओ। अरे वाह, ये क्या है? इसका साइकिल पड़ा है। JCB के टूट के अंदर पड़ा रहा है। ये JCB निकला है तो ये क्यों निकला? ये डॉगी भी इधर पड़ा है। डॉगी क्यों इधर आए? अरे ये क्या है? ये कार भी इधर। ये कार भी इधर। ये क्या है? फिर ये क्यों लग रहा है? ये किधर से जा रहा है? ये इधर से आ रहा है। क्या है? ये देखो भाई साहब, ये ट्रेन के साथ तो स्पाइडरमैन लग रहा है। वाह, स्पाइडरमैन को दिखाओ। वाह, बिना स्पाइडरमैन ये वाला डोजर भी आ गया। स्पाइडरमैन एक और भी है। वाह, स्पाइडरमैन रेड ये चीज करने ड्राइवर भी लग रहे हैं आगे। ये क्या है फिर? ओ इसके नीचे व्हाइट वाला पेन। वाह, ये पेन पुलिस का। ये पुलिस का लग रहा है। ये क्यों इधर पड़ा है? इस बॉक्स के अंदर। वो इस बॉक्स छोटे के अंदर है। हाँ, इसका लैंडिंग प्लेस है ना ये। हाँ, इसका ये पॉकेट कितना अच्छा है। ये वो इसके अंदर लग रही है। इसको भी देखो वैसा। देखो बढ़िया है ना ये। इसके साथ मिलाओ इसके साथ मिलाओ ऐसा। ये देखो इसको प्लेन तो इधर ही बैठना है। फिर आ गई ये तो बड़ी अच्छी ट्रिक है। वाह वाह, मुझे अच्छी लगी भाई साहब। ये देखो ये टोई, ये लॉयन का टोई भी आ गया। ओ शेर है लॉयन।